भाई एक टाइम था जब बच्चे अपने बाप के डर से बदमाशी से डरते थे, और अब तुम इंस्टाग्राम पर देख लो क्या हो रहा है। लड़ाई में हमारा दिमाग थोड़ा आधा है, क्योंकि हम सुनते कम और मारते घर पर सुसु करने की उम्र में ये बच्चा बदमाशी कर रहा है। भाई इस बच्चे को गाली देने से पहले मैं इसके पापा से बात करना चाहूंगा। अच्छा, तो आपने कभी किसी की पीठ पीछे बुराई की है? नहीं, कभी नहीं? मुंह पे गाली देने का दम है मेरे अंदर। पहले तो तुम इसका मुंह देखो भाई, तेरी चट्टी निकलने वाली है क्या? मुंह तो भाई ने ऐसे बना रखा है जैसे बिल्कुल अभी प्रेशर आ रहा हो। भाई अब भी कह रहा हूँ बदमाशी छोड़ दे और पढ़ाई लिखाई में अपना दिमाग लगा ले। अगर तुम्हें वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब